हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल मल्टी रोज लाइफ। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे सूखी खांसी को दूर करने के बेहद ही आसान और घरेलू उपाय। साथियों, हम इस चैनल में आपके लिए आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिसर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं, ताकि आप हमेशा स्वस्थ और खुशहाल रहें। यदि आप चाहते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। दोस्तों, खांसना एक इरिटेटिंग और बड़ी ही दर्दनाक बीमारी है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी भी व्यक्ति को हो सकती है। जब भी मौसम में ज़रा सा भी बदलाव होता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर होता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती है। सर्दी होने से हमारा नाक, गला सभी बंद हो जाते हैं और हमें सांस लेने तक में कठिनाई होने लगती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी लंबे समय तक हमें तंग करती रहती है और ये खांसी बिना कफ के सूखी होती है। दोस्तों, जुकाम और फ्लू का साइड इफ़ेक्ट होता है, लेकिन ये एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लैक्स, शुष्क हवा और कुछ दवाओं के कारण भी हो सकती है। खांसी अत्यधिक पीड़ादायक और परेशान करने वाली होती है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे घरेलू उपाय। सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है दोस्तों, इसीलिए सही कारण को पहचानने से सही इलाज करना आसान हो जाता है। तो दोस्तों, सूखी खांसी को ख़त्म करने से पहले आइए जान लेते हैं कि सूखी खांसी होने की क्या है वजह। नाक और गले की एलर्जी खांसी होने के कारण आपको सूखी खांसी हो सकती है। आपको अगर अस्थमा या टीबी जैसे सांस की बीमारियां हैं तो भी ये एक वजह बन सकती है। अगर आपको सर्दी, फ्लू या किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन हो गया है तो ये एक बड़ा कारण बन सकती है। यदि किसी व्यक्ति को फेफड़ों का कैंसर है तो उससे सूखी खांसी होती रहती है। हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए खाई गई कई दवाइयाँ खाने से भी आपको सूखी खांसी की शिकायत हो सकती है। दोस्तों, नाक जब ज़्यादा बलगम बनाती हो तो बलगम गले में चला जाता है, जो खांसी की वजह बन सकता है। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं क्या है खांसी को दूर करने के घरेलू नुस्खे। मुलेठी की जड़ आपके श्वास तंत्र को राहत पहुँचाती है, सूजन को कम करने और म्यूकस को ढीला करने में भी मदद करती है। इसे बनाने के लिए 2 बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में 8 ओस उबलता हुआ पानी डालें। 10-15 मिनट तक भाप लगने दें। फिर इसको दिन में 2 बार प्रतिदिन सेवन करें। इससे आपकी सूखी खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लें। इससे आपको राहत मिलेगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। दोस्तों, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। जब आप नमक मिले पानी से गरारे करते हैं तो गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। दोस्तों, सिर्फ शहद चाटने से भी खांसी दूर करने का एक कारगर फॉर्मूला है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद पिएं। इसकी एंटीबैक्टीरियल तत्व खांसी से जल्द राहत दिलाते हैं। दोस्तों, हल्दी एक परंपरागत खांसी की औषधि है, जिसे खांसी में प्रयोग करने पर कई लोगों ने असरदार पाया है। 1 गिलास गर्म दूध में आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर प्रयोग करें। आप सूखी खांसी के लिए हल्दी पाउडर में 1 छोटी चम्मच शहद मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, काली मिर्च अपने औषधीय गुणों के लिए जानी जाती है। इसका गुण सूखी खांसी पर भी लगाम लगाता है। काली मिर्च को पीस कर घी में भून कर खाने से गले को आराम मिलता है और सूखी खांसी से राहत मिलती है। तुलसी के पत्तों को पीस कर रस निकाल लें, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर पिएं। इससे आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताया सूखी खांसी को दूर करने के बेहद ही आसान और घरेलू उपाय। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। ऐसी ही जानकारियाँ हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे। बाय, टेक केयर, बी हैप्पी। धन्यवाद।